सुंदर कैसे हो सकता है यार, कुछ बाली इज सो ब्यूटीफुल, बाली इज सो सो ब्यूटीफुल। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। सो आई एम गोइंग टू बाली टुमारो, ये सो यू नो आई एम इन सिंगापुर एंड बाली इज जस्ट 2.5 hour फ्लाइट अवे फ्रॉम सिंगापुर, सो आई एम गोइंग टू बाली टुमारो। सो लेट्स नॉट वेस्ट एनी मोर टाइम एंड लेट्स गेट इनटू द वीडियो। Alright, the last part. My GoPro is ready. Oh, I'm so excited. Let's go to Bali. सफर की शुरुआत होती है सिंगापुर एयरपोर्ट से। मैं सिंगापुर से बाली जा रही थी तो मेरी फ्लाइट कुछ 2.5 घंटे की थी। अगर आप बाली इंडिया से जा रहे हैं तो आपकी फ्लाइट की ड्यूरेशन कुछ 7 to 9 hours हो सकती है। हम जैसे ही बाली में लैंड करें, हमारा सबसे पहला काम था वीज़ा ऑन अराइवल का, जो कि एक बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। आपको बस एक लाइन में लगना है एंड जैसे ही आपका नंबर आएगा, आप अपना पासपोर्ट एंड वीज़ा का फीस जितनी भी है वो सबमिट कर देना एंड आपको आपका वीज़ा मिल जाएगा। इसके बाद आपको जाना है सीधा इमिग्रेशन के लिए। इमिग्रेशन पे भी आपको बहुत सिंपल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे कि आप कितने दिनों के लिए बाली आए हो, आप बाली क्यों आए हो और किसके साथ जा रहे हो। तो ये सब हो जाने के बाद आप बाली में एंट्री कर सकते हैं एंड इसके बाद हम गए अपना सीधा होटल। ओके, सो दिस इज द होटल दैट वी आर स्टेइंग इन। एक्चुअली इट्स अ विला, सो लेट्स गो इन नाउ। Hi everyone, welcome to Bali. I just landed in Bali and we are here at the Jerimi Hotel. And oh my god, this villa is so beautiful. Like I wanted to record this part because इससे पहले मैं सब कुछ खराब कर दूँ, सब कुछ खराब हो जाए, मैं ये part record करती हूँ। Wait a second. Guys, look at this decoration. Oh my god, beautiful. Wait for the bathtub, one second, just wait. This is the bathroom, nothing there. Look at this, whoa, oh my god, I just can't wait to dive in. Very beautiful. And bahar ka area bhi itna sundar hai, but abhi bada andhera ho rakha hai to main acche se record nahi kar paungi, to वो पार्ट में सुबह रिकॉर्ड करूंगी। बट ओह माय गॉड, दिस विला इज सो ब्यूटीफुल। Hi everyone, good morning and welcome to Bali. So we are here at Bali and I'm staying here at Villa Jerimi. And oh my god guys, the villa is beautiful. We just landed yesterday, last night, and I recorded some bits and parts of it, but I will shoot more like once the villa is clean. And we just had our breakfast and oh my god, what a breakfast it was. Like there was fruits, there was noodles, omelette, juices and what not. It was amazing. धूप इतनी अच्छी आ रही है ना, अभी पूल इतना अच्छा लग रहा है इस टाइम पे, सो आई थिंक अभी हमारा प्लान तो यही रहेगा कि हम अभी बहुत ही अच्छा सा, ओह माय गॉड धूप, अभी प्लान ये है कि अभी हम पूल सेशन करेंगे एंड उसके बाद आज का प्लान है वी आर गोइंग टू उबोल, वी आर गोइंग टू मॉन्की फॉरेस्ट एंड देन वी आर प्लानिंग टू डू ATV सम एक्टिविटी। सो या आई एम गोइंग टू सी यू देयर, सो या लेट्स स्टार्ट आवर डे।
okay, we are done with our pool session and that was amazing. Like nothing is better than a refreshing pool session. So now plan has changed a little bit because of काफ़ी late हो गया है and ATV का तो I think slot ही 2:30 तक का होता है and अभी 2 o'clock हो गया है तो हम नहीं पहुँच पाएंगे ATV session तक. So now we are going to Tanha Lot Temple जो एक beach पे है and बहुत ही famous temple है बाली में. तो हम वहाँ जाएंगे and अपना trip की शुरुआत वहीं से करेंगे. So let's go now. Okay, so I'm out and I'm here for my lunch. This place is called Made's Vurung. I hope I'm pronouncing it right. This is the first place, like this is my first day in Bali and first place that I'm out in Bali. So yeah, let's go try the lunch. It's apparently very famous. Okay, we just had our food and it was really amazing. Like we had vegetarian food, like one was fried rice and one was some vegetable curry and it was damn, it was spicy, it was so good. Like the meat matlab ke taste ka tha spicy. Ab hum ja rahe hain Tanha Lot Temple. Usse pehle hum yahan kuch pictures click karayenge. Tanha Lot Temple yahan se matlab I think 1 hour ki drive hai, to we'll go there. So here we are at the Tanha Lot Temple and इसका ticket का price almost 60,000 Indonesian रुपया था and entry लेते ही यहाँ पर ना बहुत ही अच्छी अच्छी shops हैं. मतलब यहाँ पर कपड़ों की and paintings की portraits की बहुत ही अच्छी अच्छी shops हैं जो काफ़ी intriguing लग रही है. पर पहले हम temple देखने जाएंगे उसके बाद ही देखते हैं. तो चलो चलते हैं उस साइड. So guys, this is Tanha Lot Temple and oh my god, it's so beautiful. Like I have tears in my eyes of happiness. Like itna sundar kaise ho sakta hai yaar. Kuch Bali is so beautiful. Bali is so so beautiful. Okay, so jaane ka mann to nahi hai yahan se, but ab hum ja rahe hain Potato Head jo bahut hi famous beach club hai yahan pe and wahan pe hum thoda dinner karenge, thoda chill karenge. So yeah, let's go Potato Head now.
सनसेट का बेस्ट पार्ट होता है कि उसको देखते देखते आप इतना गुम जाते हो कि अपनी सारी टेंशन्स, अपनी सारी वरीज और सारी परेशानियों को पीछे छोड़ देते हो और ऐसा लगता है कि ये वक्त कभी ख़त्म ही ना हो। बस ऐसा ही कुछ फील हो रहा था मुझे उस टाइम पे। तनहा लॉ टेम्पल से निकलने के बाद टाइम हो गया था हमारा डिनर करने का एंड डिनर के लिए हम गए पोटैटो हेड बीच क्लब, जो कि एक बहुत ही फेमस बीच क्लब है सेरेमनियाक में। इसका डिज़ाइन, इसका इंटीरियर बहुत ही क्लासिक है और बहुत ही यूनिक है। यहाँ की वाइब, खाना, सब कुछ ही बहुत अच्छा है, पर लाइटिंग बहुत ख़राब थी तो मैं ज़्यादा कुछ रिकॉर्ड नहीं कर पाई। बस यहाँ गई, अच्छा सा खाना खाया, चिल किया एंड रिलैक्स किया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो डू लाइक एंड कमेंट ऑन दिस वीडियो एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड प्लीज़ सब्सक्राइब फॉर मोर सच वीडियोज़। आई एम गोना सी यू इन द नेक्स्ट वन। बाय बाय।